मौत का वो चेहरा है और कब्र सजाने की है उसको तलब। अस्थियों से सांसें लेता है करके अपनों को अपनों से अलग। सूनेपन में थामने वाला हाथ ना था, अपनों का साथ तो था पर कोई साथ ना था। जिंदगी के अंतिम पलों में गले लगकर कोई रो ना पाया, ना जाने कितनों की स्थायी नींद से कोई रात भर सो ना पाया। ये नापाक चक्र कब तक चक्कर लगाएगा, ये डर सताया करता है। पर इस बवंडर में भी जकड़ा है हथेली ने उम्मीदों को, जब कोई फरिश्ता धरती पर खुदा की मेहरबानी लाया करता है। एक सिपाही घर से निकला है, वर्दी खाकी तो नहीं पर औरों के जख्मों से पिघला है। अपनों से अलग और दूसरों के गम में गुमशुदा है, समेट लाए सांसों को कहलाया जाता हयात का दूसरा खुदा है। भूखे पेट ना सोने दे, घर घर प्यार भी बांटा करता है। इंसानियत की परिभाषा है या वो भगवान खुद जमीन पर आया करता है। उसके कवच ने भी उसे कसकर जकड़ा है, भूखे पेट होकर भी ना जाने कितनी जानों को एक डोर से उसने अकेले ही पकड़ा है। दुश्मन नापाक है, उसकी नजरों में बस्ती तबाही की आग है, पर खुदा का रहम भी कम नहीं, फरिश्तों में ताकतें भी तो लाख है। अमल का आफ्ताब है तोड़े जिसने कई बुरे ख्वाब है, तुझे अपनों से मिलाने के लिए आज अपने अपनों से वो दूर है। करम उसके नापाक नहीं, बस कभी कभी हालातों से मजबूर है। माँ ने दम तोड़ा है पर फर्ज ने उसे वापस अपने रस्ते पर मोड़ा है। गया था उसके मृत शरीर से मिलने पर ज्यादा देर रह ना पाया, करनी थी दिल की बातें अपनों से पर वो बातें भी तो कह ना पाया। घर पर सब सुकून गवाए बैठे हैं पर एक उम्मीद की आस भी तो लगाए बैठे हैं। ये वक्त है, शायद कोई दूसरा रास्ता नाप ले, ये मंजिल नहीं बस एक राह है, तू यू ना बिखर बस हौसले से काम ले। मत भुला कि तू इंसान है, ये वक्त भी एक दिन तेरे आगे सर झुका लेगा। उस खुदा की तू संतान है, तेरे हर जख्म का कर्ज भी वो चुका लेगा। ये अंधेरा नहीं बस आंखें तेरी बंद है, खुद को यूं ना झुका तू भूल रहा, तेरे हौसलों का ना कोई अंत है। ये इम्तिहान चुनौती से लड़ना सिखाएगा, भूल मत तू खुदा की संतान है, तू राख से उभर कर आएगा। हेलो एवरीवन, सो एज वी ऑल नो द कंडीशन आउटसाइड इज एक्सट्रीमली बैड, सो आई जस्ट वांट टू से प्लीज स्टे एट होम, टेक केयर ऑफ योर फैमिलीज एंड एनीवन इन नीड। Go out only if it is necessary and wear your mask properly. Take care of yourself. Stay healthy, stay home. Peace.